क्या आपने कभी सोचा है कि कोई एक ट्रेन पर्टिकुलर ट्रैक में चल रही है और जिस ट्रैक में उसे नहीं जाना है वो ट्रेन अगर दूसरी ट्रैक में चल गई तो क्या होगा? तो सबसे पहले आप ये जान लो कि आप जहाँ जा रहे हो वहाँ आप पहुँच ही नहीं पाओगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोलकाता जा रहे हो तो आप मुंबई पहुँच जाओगे। और ये भी हो सकता है कि ट्रैक चेंज होने की वजह से वो ट्रेन दूसरी ट्रेन से जाकर टकरा जाए। देखिए ऐसा अगर कुछ होता है तो रेलवे वाले किसको धरेगी? लोको पायलट को नहीं, केबिन मैन को धरेगी। हर एक स्टेशन के आगे और पीछे देखिए ये केबिन होता है जहाँ पर वो केबिन मैन बैठता है और ट्रैक को चेंज